Hello students, good morning. I hope you are all doing great. I am Manoj Kumar. Welcome you to Rubi Classes. चलंतु आज क्लास आम स्टार्ट करवा। आज आम जनवरी मासर बाय मंथली करेंट अफेयर द्वितीय भाग कंप्लीट करदे। प्रथम भाग कंप्लीट कर सारी। इम्पोर्टाट 50 टी क्वेश्चन मुझे डिस्कस करी काली मुझे चेष्टा करी पूरा गोटे माराथन नहीं साधीदेवी किंतु टिके देह असुस्थ हो क्लास टी केवल अधारे ही सारी। चलते आज आम कंप्लीट करदे तार पार्ट 2 टा। ये बहुत इम्पोर्टाट क्लास हो जाऊँगी कारण जनवरी मासर करेन्ट अफेयर बाय मंथली करेन्ट अफेयर बछा बछा क्वेश्चन अच्छी गोटे भी क्वेश्चन मिस करतुनी। चलते आम आरंभ करवा। सो जय जगन्नाथ। चलते Which bank has launched zero forex demand reserve credit card? क्यों बैंक टी एटा बैंकिंग अवेयरनेस ऊपर क्वेश्चन टी क्यों बैंक टी जीरो फॉरेक्स डिमांड डायमंड रिजर्व क्रेडिट कार्ड टी लॉन्च करी। ए क्वेश्चन आपने बैंकिंग एग्जाम रे एक्सपेक्ट करी पारंती। से आंसर कोन हबो? आंसर हबो आईडीएफसी बैंक। आईडीएफसी बैंक कौन करछि ना जीरो फॉरेक्स एटा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ता ना से बैंक रा नाटा फर्स्ट बैंक फर्स्ट वर्ड ता मिस हो जाइछि तो तार आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। से बैंक टी जीरो फॉरेक्स डायमंड रिजर्व क्रेडिट कार्ड लॉन्च करछि हला। चलन तम जीवा हो जाइछि करदबा। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा आंसर ठीक अछि सी आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। Indian Railways Finance Corporation got which rating from Department of Public Enterprises? Public Enterprises through Indian Railways Finance Corporation टी क्यों रेटिंग मिलछि? गोटे वर्ड मिसिंग अछि गॉट। Indian Railways Finance Corporation got which rating from Department of Public Enterprises? Public Enterprises through Indian Railways Finance Corporation टी IRFC को रेटिंग टी मिलछि? बेस्ट, वर्स्ट, ट्रिपल ए ना एक्सीलेंट? आंसर हबो एक्सीलेंट। ए रेटिंग मिलछि एक्सीलेंट रेटिंग टी मिलछि। पंचम थर पाई क्रमागत पंचम थर पाई ये रेटिंग टी मिलछि ताको थरे रते नुय है कि 5 वर्ष धरी से एक्सीलेंट रेटिंग टी हासिल करि आसुछि। चल जेबा व्हिच बैंक अनवेल्स इट्स ब्रांड एंटिटी द फॉर्च्यून वेव? क्यों बैंक टी कोन तार ब्रांड एंटिटी लॉन्च करछि? हां द फॉर्च्यून वेव कोटा फेडरल बैंक। फेडरल बैंक ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा। हु हैज बीन अपॉइंटेड एज चेयरमैन ऑफ एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड? एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड चेयरमैन किए हेले? डीके शुक्ला ना पीके स्वामीनाथन ना आरएस रत्नवीर ना एके बालसुब्रमण्यम? एके बालसुब्रमण्यम ये हेले एके बालसुब्रमण्यम हेले कोन चेयरमैन ऑफ एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड हला। चलंतु which space agency has discovered first starless gas cloud 9? गोटे स्पेस एजेंसी से स्टारलेस गैस क्लाउड को डिस्कवर करिछि तार ना देछि क्लाउड 9। क्लाउड 9 देछि लाइक से केउ एजेंसी नासा ना इसरो ना जेएससी माने जापान स्पेस एक्सप्लोरेशन ईएसए माने यूरोपियन स्पेस एजेंसी ना आमर होची नासा अमेरिका रो ना इसरो इंडिया रो केउ एजेंसी नासा। नासा बाहर करछि नासा रो गोटे टेलीस्कोप अछि ता ना हबल टेलीस्कोप साजरे। ए हबल टेलीस्कोप द्वारा हां से गोटे कोन डिस्कवर करछन्ती क्लाउड 9। इट इज ए starless gas cloud ओके। चल देखा नासा ना
India's GDP projection as per NSO National Statistical Office ର अनुमान हिसाब रे तार प्रेडिक्शन हिसाब रे जीडीपी ग्रोथ रेट हमर कोन रहइबो 7.4 रहइबो जीडीपी ए जीडीपी क्वेश्चन भी आपण माने एक्सपेक्ट करि पारंती बैंकिंग तो गोटे क्वेश्चन थुआ हेता गोटे जीडीपी ऊपर जीडीपी माने एनएसओ जीडीपी केते किबा आरबीआई रो जीडीपी केते किबा मॉर्गन स्टैनली रो जीडीपी केते वर्ल्ड बैंक केते फोरकास्ट करछि ए बली 10 12 ऑर्गेनाइजेशन अछि तांकर जीडीपी मु गोटे सेपरेट आपन गोटे वीडियो बनै देबी छोटो वीडियो टे लाइक एवं तार पीडीएफ मध्ये दे देबी केवल कोन जीडीपी प्रेडिक्शन बाय डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन 10 रु 12 टी ऑर्गेनाइजेशन कर नाम लिखियो पड़िबो तांका जीडीपी फोरकास्ट हला हला एथर के एनएसओ केते फोरकास्ट करछन रे 7.4 चलो जिबा Indian Navy is all set to establish its new naval base in which port? क्यों पोर्ट रे इंडिया नावी कौन करछि एस्टैब्लिश करियो को जाउछि गोटे नुआ नावल बेस तार गोटे नुआ नावल बेस तयारी करियो जाउछि गोटे पोर्ट रे से पोर्ट रो ना कोन पारादीप पोर्ट ऑफ ओडिशा ओडिशा रो पारादीप पोर्ट ना तुतिकोरिन ऑफ तमिलनाडु ना हल्दिया ऑफ वेस्ट बंगाल ना कांडला गुजरात से पोर्ट रो ना कोन जो पोर्ट रे एबे नुआ नावल बेस हबो हमर नौ सेना रो गोटे बेस सेठी तयारी करा दिबो जेटा कि हम इंडियन नेवी ही करिवो से कोन से कोठारे रे अरे से होची वेस्ट बंगाल हल्दिया पोर्ट रे बुझि पछ नै हल्दिया पोर्ट रे वेस्ट बंगाल हला ठीक अछि चलन जिबा नेक्स्ट क्वेश्चन देखुछंती गुट्टी गुट्टी करी क्वेश्चन मु आनिची आपण मानकर करंट अफेयर जनवरी मास मु कंप्लीट कर देबी हला देखंतु करंट अफेयर सेक्शन होची आपण मानकु करना आपण मानकु बहुत गुडे होची माने भ्रमर रखा जाउची आपण मानकु सठिक दिनस सठिक उपाय रे मिलु नै जा मु एनालिसिस करूची आपण मानकु केते बेले कोन ना के बहुत गुडे ऑर्गेनाइजेशन अछंती से माने ओवरलोडेड इन्फॉर्मेशन दे दुचंती आउ केते ऑर्गेनाइजेशन से शॉर्टेज ऑफ इन्फॉर्मेशन दुचंती ना आपण को ओवर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दरकार ना आपण को शॉर्टेज इन्फॉर्मेशन दरकार आपण को जेतिक इन्फॉर्मेशन जानिबा दरकार सेतिक जानिबा ही जरूरी सो रूबी क्लासेस रो मोटो होची सेया आपण को जेते परिमाण रा आवश्यक सेते परिमाण ही जोगेबो ना मेचे गुडे आपण को फकार दबो ना बहुत कम गुडे ही दबो हला कि नै सेति पई मु पूरा प्लान बेस रे नउची चारोटी पार्ट रे मुने भी बाय मंथली रो दीटा पार्ट बाय मंथली फर्स्ट बाय मंथली दीटा पार्ट सेकंड बाय मंथली दीटा पार्ट फोर पार्ट देन रिवीजन वन मैराथन मंथली अंडरस्टूड आपण को नेशनल इंटरनेशनल कवर हे गला देन ओडिसा क्लास रो गोटे सो 6 वीडियो 1 मंथ 6 वीडियो रूबी क्लास सहित जोड़तु मात्र 6 टी वीडियो रूबी क्लास देखिबे गोटे मास रो करंट अफेयर आपन को पक्का कर देबे हला कि मु कहबी नै जे मु 100% दे देबे जेमे लोक कहउछन 20/20 30/30 नो आई एम नॉट गोइंग टू प्रॉमिस दैट सिली थिंग्स nobody can give you 100 to 100 but what I am saying I can promise you can score maximum 85 to 9% in current affairs section nobody can get full mark 10 out of 10 20 out of 10 nobody in the world okay you can get maximum mark understood so that maximum mark I can give you the guarantee understood 85 to 90% score तो you will definitely score रूबी क्लास तो ऊपर एतिक भरोसा रखंतु आपण एतिक तो ही करि परिबे हला चलो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया सूर्यकांत inaugurates India's first paperless district court in which state केउ स्टेट रे हमर सूर्यकांत इनागुरेट करचंती इंडिया रो फर्स्ट पेपरलेस डिस्ट्रिक्ट कोठी कालपेटा ऑफ केरला भागलपुर ऑफ बिहार केंद्रापड़ा ओडिशा जाजपुर ऑफ ओडिशा जाजपुर रे करचंती ओडिशा रो ना केंद्रापड़ा रो ओडिशा रो केंद्रापड़ा रे करचंती पेपरलेस कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ना भागलपुर बिहार रो ना कालपेटा ऑफ केरला कोठी केरल रे कालपेटा ऑफ केरला सूर्यकांत मन रखिथिबे हमर चीफ जस्टिस एबे चीफ जस्टिस केंती सूर्यकांत हला से कोन करचंती उद्घाटन करिसंती इंडिया रो प्रथम पेपरलेस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट
in Calcutta of Kerala. Go to next question, please. Which country become first country in the world to commercially produce bitumen? Bio bitumen प्रथम थर पाई केउ देश कौन प्रोड्यूस करिबरे? इंडिया करिबो ना चाइना करिबो ना रूसिया करिबो? ये करिबा हमर भारत, आमे ही करिबा। यार करिबा द्वारा लाभ कौन हबो ना आमे कार्बन एमिशन को कट डाउन करि परिबो। इट विल help us to cut down carbon emission। ये गोटे करिबो आउ कोन करिबो? आउ गोटे कोन करिबो ना it will reduce over dependency on fossil fuel। এই দুটি জিনিস আমি বায়ো বিটুমেন দ্বারা আমি কোন কই परिबा ना আমি कार्बन एमिशन को कमे परिबा आउ कोन हमर डिपेंडेंसी जो फॉसिल फ्यूल पर हम डिपेंडेंस होचंदी हला कि साको भी रिड्यूस करि परिबो कारण हम कमर्शियली प्रथम थर पाई गोटे देश जे कि भारत प्रोड्यूस करिबो बायो बिटुमेन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा तैयारी करबानी। हां लिख देती तो which state police has come up with rank 1 in interoperable criminal justice system? केउ स्टेट टी हमर रैंक 1 आसी रे लगी कोउथरे इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रे? महाराष्ट्र पुलिस, ओडिशा पुलिस, उत्तराखंड पुलिस ना गुजरात पुलिस? आपण सक हे जिबे आंसर जाने की से होची उत्तराखंड पुलिस। आपण भाबे महाराष्ट्र पुलिस बड़ पुलिस नो, गुजरात पुलिस नाही, बड़ देशर पुलिस ने, उत्तराखंड पुलिस इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रे रैंक 1 आइस हला। चलो जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन। Which country has withdrawn from 66 international bodies including India-led International Solar Alliance? देखंतु एमिति पागलामी केही करिवे नाही। गोटाए देश कोन करछि ना 66 टा इंटरनेशनल बॉडी रु निजे को विथड्रॉ करि नै छी, निजे देश को विथड्रॉ कर नै छी। सेति मध्यरु हम भारत जो कोन तयारी करथला इंटरनेशनल सोलर अलायंस हला कि ताधरु मध्य से विथड्रॉ कर नै छी। से देश किए? से देश के नथि आपण माने गेस ठीक करतबे यूएसए। ट्रम्प बाबा, हम ट्रम्प बाबा का कथा सुनि हम समस्त ही मरुचंती। तार कार्यकलाप देखि ए बॉडी टी माने ए होची व्यक्ति विशेष नथि को करथिला इंटर 66 टा इंटरनेशनल बॉडी रु भारी 66 टा यूनाइटेड नेशन न जानते कि नहीं UNFCCC रु भारी आइची जो देखि आज समिट 1992 रे गठन होइतला लगी यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज। ए बॉडी रु भी से भारी आइची। IUCN रु भारी आइची, IUCN रु भारी आइची। माने बहुत बड़ बड़ होची बॉडीज रु से निज को विथड्रॉ कर नै जाइची। देखंतु हमर ए जो UNFCCC हेतला एटा UNFCCC रो एथरो जो COP एथरो जो COP हेला सेटा कोठी हेतला ना ब्राजील बेलम रे कन्फरेंस ऑफ पार्टीज एथरो ब्राजील हेला बेलम रे। सेठी प्रॉमिस कोन करा गला जानते कि नहीं TFF सेठी प्रॉमिस एटा करा गला। एटा कोन ना ट्रॉपिकल फॉरेस्ट फॉरएवर फैसिलिटी। ट्रॉपिकल फॉरेस्ट फॉरएवर फैसिलिटी एटा कोन कराबो भाई? एटा ए कोन कर एटा कोन भाई तयारी कराला? ए बॉडीटा को तयारी करागला एटा इन्वेस्टमेंट हेल्प करा जिवो। इन्वेस्टमेंट बेस्ड हेल्प माने एटा गोटे फंड ऑर्गेनाइजिंग करिवो माने एथिरे फंड जो इन्वेस्ट करा जिवो आ सेथुरु जो रिटर्न आसीबो से रिटर्न को ट्रॉपिकल फॉरेस्ट कंट्री को दिया जिवो। कोन पाई? सो दैट दे विल हेल्प टू प्रिजर्व कंजर्व दैट फॉरेस्ट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट सिस्टम। ए सब काहे करा होची? कारण आमे समस्त जानि छथि विदाउट एनवायरनमेंट सेफ्टी इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज नॉट पॉसिबल। इफ वी थिंक इकोनॉमिक डेवलपमेंट okay without
taking care of our environment, our climate, then we are doing a big mistake. बुझी पाछ कि नहीं आमे केबे भी एक कथा चिंता करिया दरकार नहीं प्रथमे आमे परिवेश सुरक्षा निहाती करिया जरूरी नले हमर पूर्व हमर आगामी पीढ़ी से माने पई किछि नथिबो सेथि पई ए सब योजना करा जाउची माने केते केते उत्तम माने उचित उत्तम पदक्षेप देश माने नउचंती किंतु हम अमेरिका देखा जे सबुठारु बेसी कोन एमिशन करूची माने परिवेश को दूषित करूची सेही यदि बाहरी आसीबो माने काकू हेल्प न करबो छोट छोट देश मानू को हेल्प न करबो हेले कि आउ हमर होची परिवेश रो भित्तिभूमि पई से किछि करबो नाही ताने परिवेश कोन हमर बंचिबो बुझी पाछ नै तने एटा गोटे बिग ब्लंडर एटा गोटे होची निहाती लज्जाजनक कथा एटा केबे गोटे शोभनीय कथा नहीं बुझी पाछ नै देश माने बसिकी माने किमिति फॉरेस्ट को आगु को बढ़ा जीवो कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन हबो है कि को देश मान को फंडिंग दिया जीवो ए सब चिंता कला भितरे ये देश टी कोन करछि ना निजु विड्रॉ करछि मु किछि करिबि नाही का पाई है कि मु आउ पैसा दे परिबि नाही हौ ज्यादा मुंड कहि कला तो जा इन्फॉर्मेशन दवा कथा मु दे देली लाइक लेक्चर टी लंबा ही जीवो हला तने एटा किए ना परीक्षा आसी बरे बहुत इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखुछन आप को बळे क्वेश्चन मु आनुची हला तो ध्यान सहित देखु वीडियो टी लाइक करूँ और टे मो चैनल टाको सब्सक्राइब कर दिंतु है ना मो मेहनत बेकार हम आपण मान मोटिवेशन मो निया दरकार भाई who has been conferred with Institute of Electrical and Electronics Engineers अरे कहा को सम्मानित करा जायछि इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर इंस्टीट्यूट रो लागी काम करा जायछि रे इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर सम्मान उपाधि का दिया जायछि जॉनसन हुआंग अजय वांग डेमोटिव लैंडिनोरा सेवारी सेरी सन्नी डियांडी कोनता ना ही देखो ना सेरेंडी एंडी छाड़ा से जो ना ही दो ओके कोन तू अरे जॉनसन हुआंग को करा जायछि परा जॉनसन हुआंग को करा जायछि से के एनवीडिया सीओ हला एनवीडिया को कंपनी सेमीकंडक्टर कंपनी चिप सेमीकंडक्टर चिप करे 2024 CGL prelim question NVIDIA is what type of company? These are the question in CGL 2024 prelim रे पाइतला कंप्यूटर सेक्शन में जानी पाइले कि नहीं तो इंपोर्टेंट अच्छी रे चलो which body declares 2026 as international year of rangelands and pastoralist क्यों बॉडी डिक्लेयर करछि इंटरनेशनल ईयर 2026 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ रेंजलैंड्स UNGA यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली एटा IPCC जो कौन थला ट्रम्प विड्रॉ करने जी से IPCC रु कर नै जंती UNFCCC रु करछंती IUCN सब पर 600 टा बॉडी तो पळिछंती आ छडा कोंदु हां एते तो म कहि देली यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली डिक्लेयर करछि 2026 टा ईयर ऑफ रेंजलैंड एंड pastoralist चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा जॉनसन इज रिलेटेड व्हिच स्पोर्ट क्यों खेल सहित जॉनसन संपृक्त से क्रिकेट खेल ना रनिंग रे ना फुटबॉल रे ना हॉकी सहित से होचंदी जने स्प्रिंटर मा रनिंग सहित संपृक्त से एशियन गेम 2018 रे गोल्ड जीतले एशियन गेम मेडलिस्ट इन 2018 हला से एबे रिटायर कर नै जेचंती से कोन करचंती आउ खेलिबे नै से रिटायर कर नै चलंतु जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन को कविंद्र पुरकास्त्य हला कि
Kavindra Purkastya passed out recently. He was related to which field? से क्यों field सहित संपृक्त कविंदर पुरकास्त्य से जे मरी गले एबे ताका निधन हे जाईची हला से क्यों field सहित संपृक्त थिले रे पॉलिटिक्स एक्टिंग ना डांसिंग ना सिंगिंग पॉलिटिक्स से आसाम रो पॉलिटिशियन और फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर बीजेपी मिनिस्टर हला कि बीजेपी पार्टी बिलोंग करंती सो he is related to politics. चलନ୍ତୁ नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा मार इंपोर्टेंट ये परीक्षा रे क्वेश्चन आसीबो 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 परीक्षा रे आसीबो मु लेखि भी दउची आज ये क्वेश्चन टी आपन जदी परीक्षा राखी न मारची मते कहबो माधव गडगिल बहुत बहुत बड़ा पर्सनालिटी माधव गडगिल passed out recently he was related to which field से क्यों field से संपुक्त acting dancing singing environmental activist he was an environmental activist he was an ecologist and conservationist okay देखो ecologist and conservationist okay पद्मश्री पाइथिले 1921 रे पद्मभूषण पाइथिले 2006 रे यूएन चैंपियन ऑफ अर्थ 2024 रे पाइथिले he was an environmental activist ecologist and conservationist. The Telecommunication Engineers Center signed an MOU with which IIT to jointly conduct research on technical studies. Telecommunication Engineering Center से कौन करछंती जे गोटे MOU साइन करछंती with which IIT को IIT सहित लागी जॉइंटली कौन करिवे ना रिसर्च कंडक्ट करिवे ऑन टेक्निकल स्टडीज ऊपर हला क्यों आईआईटी से तो आईआईटी कानपुर आईआईटी दिल्ली ना आईआईटी पुणे ना आईआईटी मद्रास आईआईटी कानपुर सहित चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा यूनियन मिनिस्टर फॉर वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट अन्नपूर्णा देवी लॉन्च व्हिच पोर्टल फॉर वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट आ वुमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट पाई क्यों पोर्टल हमर होची मिनिस्टर जे वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट रो मिनिस्टर अछंती अन्नपूर्णा देवी से लॉन्च करले माताजी पंखुड़ी सरस्वती धरित्री सोची पंखुड़ी सोचंती पंखुड़ी इंपोर्टेंट क्वेश्चन टे परीक्षा रे आसिला भली प्रश्न टे चलंतु व्हाट इज द मास्कट लॉन्च बाय UIDAI to enhance public awareness देखो हम आधार लगी आधार संस्था रो जो हम पब्लिक अवेयरनेस रो वृद्धि पाई आइची तार मास्कट टी कोन लॉन्च करछन UDI उड़ाई ना विन ना स्पीड उड़ाई हला एटा से लॉन्च करछन चेयरमैन आधार और UIDAI रो कोन चेयरमैन के नीलकांत मिश्रा टिक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे देली कि सस्ता व्हिच फाइनेंशियल कंपनी लॉन्चेस व्यापार बिजनेस लोन फॉर MSME अरे व्यापार बिजनेस लोन को क्यों फाइनेंशियल कंपनी लोन दबो MSME को से लॉन्च करी छि कोन व्यापार बिजनेस कोडे लोन प्रोडक्ट लॉन्च करछि व्यापार बिजनेस लोन फॉर MSME Axis Finance, Geo Finance, Airtel Finance, Paytm Finance, Axis Finance ये लॉन्च करछि व्यापार बिजनेस लोन as far as your banking exam is concerned okay this question you can expect your GS section India's GDP projection as per the United Nations Department of Economic and Social Affairs UN DESA रो by United Nations Department of Economic and Social Affairs रो GDP projection केते इंडिया रो 6.6 GDP projection टिके मन रख दबो हला कि पूरा गोटे गोटे करके लिखि देके मन रख दबो कारण एटा रो गोटे क्वेश्चन आपन मन के आसी पारे India's GDP projection as per the State Bank of India's ECOWAP in financial year 2026 2027 को देछि सॉरी केवल 26 रहेगा financial year 26 okay financial 26 रो एसबीआई ECOWAP रो प्रोजेक्शन ता केते रहिछि रे 7.5 सॉरी
7.5 7.5 चलो इंडिया जीडीपी पोजीशन आज पर तो आरबीआई केते करछि 7.4 7.5 7.4 सॉरी 7.4 आरबीआई रो प्रोजेक्शन एदर किछि बुझेबार नाही प्रेडिक्ट करछन्ती आपण मनकु रट्टा मारला भले मन रखिया पड़िबो आकु किछि करि ही हबन किछि जिंस को आपण को निहाती मेमोरी रे सेव करिया पड़िबो स्टोर करिया पड़िबो सेमती किछि क्वेश्चन आसे how many Indian movie has been qualified for best picture eligibility at 98 okay academy awards 98तम एकेडमी अवार्ड जाको हम ऑस्कर अवार्ड कहती सेति से 98तम एकेडमी अवार्ड्स पाई है कि इंडिया रो केतोटी मूवी बेस्ट पिक्चर कैटेगरी की जाइछन क्वालिफाइड करछे माने बेस्ट पिक्चर कैटेगरी जिबा इंडिया से मूवी को शॉर्टलिस्ट करिछि ताको पठेबो देखि बेस्ट पिक्चर एलिजिबिलिटी रे केतोटी मूवी रे पांचटी मूवी इंक्लूडिंग कांतारा द लेजेंड चैप्टर 1 हला पांचटी मूवी कांतारा ए लेजेंड चैप्टर 1 गोटे तन्वी द ग्रेट दीटा महावतार नरसिम्हा 3 टूरिस्ट फैमिली 4 एंड सिस्टर मिडनाइट 5 आपन को ए फिल्म गुडे का नाम लिखियो पड़िबो नै तो जानि रखो तो पांचटी मूवी शॉर्ट लिस्टेड हेइची कोठी कि ना बेस्ट पिक्चर कैटेगरी रे एट 98 एकेडमिक अवार्ड चलो द मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन MIT in collaboration with IIT Madras launched a supercomputer. What is its name? Very important. गोटे नुआ सुपर कंप्यूटिंग सिस्टम लॉन्च करा जाउची MIT बा मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स इंफॉर्मेशन ओके आउ आईआईटी मद्रास रो मिलित उद्यम रे से परम रुद्र परम शक्ति परम अग्नि परम तांडव परम अग्नि सॉरी शक्ति परम शक्ति ये होची फर्स्ट सुपर कंप्यूटर ऑफ इंडिया ये जो परम रुद्र से होची प्रथम सुपर कंप्यूटर ऑफ इंडिया है किंतु एथरा जो होची मिठी लॉन्च करछि आईआईटी मद्रास से होची परम शक्ति इट इज अ सुपर कंप्यूटर इट गिव्स सुपर कंप्यूटिंग फैसिलिटी ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को हु इज द ऑथर ऑफ द बुक अग्नि सरासुलो विका सिंचिना कमलम द्रौपदी मुर्मू ये साउथ इंडिया ना भलिया लागुची हला त माने लोटस ब्लूमिंग इन द फायर ऑफ कोर्स ये गोटे बही है कि अग्नि सरासुला विके सिंचिना कमलम द्रौपदी मुर्मू ये गोटे बही याको किए लिखिचंती तार ऑथर किए बारंटू इंपोर्टेंट है कारण द्रौपदी मुर्मूकर बायोग्राफी ऊपर लिखा जाइछि ताकर लाइफ जी ऊपर लिखा जाइछि से केमिति स्ट्रगल करी गोटाए आदिवासी झियो हेई मध्य आदिवासी परिवार रु बिलोंग करी गोटे बहुत गरीब श्रेणी घर रु बिलोंग करी आज सारा आम भारत राष्ट्रपति महामहिम राष्ट्रपति हो पारिछन्ति प्रथम नागरिक हो पारिछन्ति एई सब विषय रे से बहिटी लिखा जाइछि हला क्वेश्चन होची लिखिछि के नित्यानंद गंड विकास संपद शशि थरूर ना यरगल्लडा लक्ष्मी प्रसाद ये लिखिछन्ति यरला गड्डा दैट इज साउथ इंडिया ना तो टिके प्रोनाउंस टिके बेताल होतो यरला गड्डा लक्ष्मी प्रसाद ए लिखिछन्ति हला कि नहीं चला नेक्स्ट क्वेश्चन हु inaugurates 9th edition in the food 2026 in Greater Noida UP रे in the food 2026 नौतम संस्करण की इनागुरेट कले के उद्घाटन कले अमित शाह कले नरेंद्र मोदी कले नीतीश कुमार कले ना चिराग पासवान कले obviously it was launched by Chirag Paswan because he is the food processing minister of India food processing मिनिस्टर चिराग पासवान को मिनिस्टर अछन रे फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर अछन सर कोन स्थान से कोन उद्घाटन कले इन 10 फूड 2026 कोठी ग्रेटर नोएडा यूपी हला चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा
Third Indian Lighthouse Festival held in which state? तृतीय लाइट हाउस फेस्टिवल भारतर तृतीय लाइट हाउस फेस्टिवल केउ स्टेट रे उद्घाटन हे गला रे केउ स्टेट रे हला केउ स्टेट टी कोन ऑब्जर्व कला माने लाइट हाउस फेस्टिवल तृतीय भारतर लाइट हाउस फेस्टिवल केउ स्टेट टी आंध्र प्रदेश ओडिशा गुजरात ना तमिलनाडु आंध्र प्रदेश विशाखापट्टनम पोर्ट थारे विशाखापट्टनम विशाखापट्टनम पोर्ट थारे ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा as per the ministry of new and renewable energy MNRE data what is India's non-fossil fuel capacity in 2025 it is important as per your environment examination in CGL mains CGL mains रे environment section नो आपण ए क्वेश्चन टी एक्सपेक्ट करि पारंती मु करंट अफेयर environment section नु जमा मिस करू नै कारण it will also cover your CGL exam main exam environment section because in environment section only current affairs related things they are asking till now as of now they're just focusing current issues on environment they are not going to static you will also study static from me but right now we're just focusing current affairs okay current affair environment section नु हमर होची ए क्वेश्चन टी आसी छी ए क्वेश्चन टी आपण एक्सपेक्ट करि पारंती CGL मैथ्स रे तो ए क्वेश्चन रो होची कोन पछारी छी as per the ministry of renewable new and renewable energy रो डाटा रे अनुसार इंडिया रो फॉसिल फ्यूल कैपेसिटी केते है 2025 सुधा 2025 वर्ष सुधा हमर कैपेसिटी 266.78 रे पहुंच जाई छी हला हमें सितंबर रे जानि थिले सितंबर रे एटा 250 थिला सॉरी मैं लिखि दउ छी इन सितंबर it was 250 but now end of the year it went to 266.78 gigawatt काहे कि हमें एक बहुत होची मतलब गुरुत्वर से नउचु काहे कि यार ए जो फॉसिल फ्यूल कैपेसिटी बढ़ौचु कारण हमें गोटे टारगेट सेट करूची परा 2030 रे 500 gigawatt रो टारगेट हमें फॉसिल फ्यूल टारगेट हमें कोन नै फॉसिल फ्यूल कैपेसिटी एतिकी पर्यंत जीव so we are very close to our target we are just nearing to our target because we are doing really good in this sector right चलो जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा what is the joint military civil fusion exercise conducted by Indian Army in Maharashtra अरे इंडियन आर्मी जो सिविल फ्यूजन एक्सरसाइज करूची हले कि ता नाटा कोन महाराष्ट्र कोची ता नाटा कोन रुद्र शक्ति संज शक्ति मित्र शक्ति ना प्रहार प्रहार ऊपर बोले देबा कि नहीं सी संज शक्ति हला which movie won best motion picture drama in golden globe award section नु आपण माने 2 ରୁ 3टी क्वेश्चन एक्सपेक्ट करंती सीजीएल प्रीलिम रे डेफिनेटली आसे तो इंपोर्टेंट अछि आपण माने एटा इंपोर्टेंट अछि हला तो केउ मूवी टी हमर कोन करछि ना बेस्ट मोशन पिक्चर पाइछि ड्रामा कैटेगरी रे लेकि माने बेस्ट मूवी इन ड्रामा गोल्डन ग्लोब रे ना 2 प्रकार अवार्ड देते गोटे बेस्ट मूवी इन ड्रामा बेस्ट मूवी इन म्यूजिकल और कॉमेडी ओके सो एथरा जो ड्रामा कैटेगरी रे को मूवी टी पाइछि हामनेट पाइछि हला चलो तो हमें टिके जानि पकेबा आ कोन सब आवर आइछि देखन बेस्ट एक्टर अवार्ड के पहला ड्रामा रे वाग्नर मौरा द सीक्रेट एजेंट ये जो सीक्रेट एजेंट पाई सीक्रेट एजेंट ने आ एटा कोन है ना फर्स्ट ब्राजीलियन एक्टर टू विन ए गोल्डन ग्लोब एटा बहुत इंपोर्टेंट हे जाउची देखो सब इंपोर्टेंट होची गोल्डन ग्लोब अवार्ड ता मने आइची मैं से गुडा कि जानिनी केवल बेस्ट एक्टर बेस्ट मूवी आ बेस्ट डायरेक्टर आइची बेस्ट एक्ट्रेस इन ड्रामा रे के पहले जेसी बकले हामनेट रू बेस्ट एक्टर इन कॉमेडी टिमोथी चालमेट मैटी सुप्रीम बेस्ट एक्ट्रेस इन कॉमेडी रोज बेरिनी if I had legs I would kick you बेस्ट डायरेक्टर पॉल थॉमस एंडरसन वन बैटल आफ्टर अनदर न्यू कैटेगरी एथर गोटे न्यू कैटेगरी आसीनी नुआ कैटेगरी
Best podcast won by Amy Fellow. Amy Poehal. One battle after another in comedy also won most award film. देखो ये जो वार्ता ने ना one battle after another देखो तो এইটা তো হচ্ছে বেস্ট মোশন পিকচার ইন ড্রামা এটা বেস্ট মোশন পিকচার कॉमेडी कैटेगरी पाई ये ना सबुठ बेसी अवार्ड पाई चार्टा है कि मूवी हिसाब रे ये एडोलेसेंस हाँ ये पाई चार्टा बट इट्स ए टीवी सीरीज टेलीविजन सीरीज कैटेगरी है बुझे नहीं चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा ये साइड रे हम करदली देखि दियंतु टिके स्क्रीनशॉट भी नहीं जानतु है कि अपन दरकार हबो स्क्रीनशॉट भी नहीं जानतु हैला जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन को चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा दविंदर सिंह घच्चा पास्ट ऑफ रिसेंटली ही इज रिलेटेड टू व्हिच फील्ड अरे से को फील्ड रे से हॉकी खिलाड़ी से को खिलाड़ी हॉकी खिलाड़ी से मेजर ध्यानचंद पाइतले 2021 मसिया रे से एबे ताकर निधन हो जाय एबे ताकर निधन हो जाय से होची हॉकी खिलाड़ी पूर्वतन हॉकी खिलाड़ी चलो नेक्स्ट जीवा नेशनल यूथ डे सेलिब्रेटेड व्हिच डे नेशनल यूथ डे वी सेलिब्रेट January 12 birth anniversary स्वामी विवेकानंद नंदा से आमे दिवस जन्म दिवस को नेशनल यूथ डे रूपे पालन करूछु चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा हु हैज बीन शोन इन एज फर्स्ट वुमेन चीफ जस्टिस ऑफ मेघालय हाई कोर्ट किए मेघालय हाईकोर्ट चीफ जस्टिस रूपे पाई प्रथम वुमेन तो जो प्रथम वार्ड चली आउची सो इट्स बिकम वेरी इंपोर्टेंट मेघालय प्रथम वुमेन चीफ जस्टिस किए हेले हाईकोर्ट सुमित्रा पटेल अनुसुया महांती रेवती मोहिती देरी प्रभाती परिडा नुहे सुमित्रा पटेल नुहे ये भी नुहंती रेवती मोहित देरे ला चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा National Textile Minister Conference held in which state? National Textile Minister Conference टी क्यों देश रे हैला गुजरात रे हैला आसाम रे हैला झारखंड रे क्यों देश रे हैला रे आसाम रे हैला इंडिया टेक्सटाइल वेविंग ग्रोथ हेरिटेज एंड इनोवेशन ये हैला थीम कोन हैला इंडिया टेक्सटाइल वेविंग ग्रोथ हेरिटेज एंड इनोवेशन टेक्सटाइल मिनिस्टर किए अछन देबे जानछ कि नै मिनिस्टर मन रखिबे रे किए अछन टेक्सटाइल मिनिस्टर किए अछन गिरिराज सिंह पा गिरिराज सिंह अछन हला चला नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा which bank has received RBI approval to switch from bank PD माने प्राइमरी डीलर टू सेट अप होल ओन सब्सिडियरी देखो ए क्वेश्चन को अपन बुझे चेष्टा करू पूरा लेमैन लैंग्वेज रे बुझाई देबी पीडी माने क जानछ कि अरे पीडी जो प्राइमरी डीलर सब होचंती से जो बैंक प्राइमरी डीलर सब नउची देखो बैंक से कोन करची ना फंक्शन करची इंटरमीडिएटरीज माने मध्यस्थी भाबरे कहार ना आरबीआई आउ पब्लिक but investor public is not a nice word investor okay so bank plays an intermediate role between investors and RBI when the investor need government securities like treasury bill or bond okay can they directly go to RBI and ask for that no they will find the intermediaries a bank they will approach a bank that I need to purchase or I need to sell this government securities okay please help me so bank what it does the bank has set up a PD category like primary dealer category okay से कौन करे सेठी that they sell government securities they sell or buy government securities सेठी गवर्नमेंट बा होची सिक्युरिटीज किना बिका से करे आपण मानकर जदी बिकिया दरकार जे
बैंक रे जाके बिकी पारे कि किनिबा दरकार बैंक रे जाके किनिबा। तो ये जो पीडी रु जो सेटअप कला होल ओन सब्जेक्ट माने से निजे गोटे कर देले ता माने कोन हला ना हमर बुझंतु ले माने भितर मन करा ये गोटे शॉप एटी को दुकान अछि ना एसबीआई पीएनबी यूबीआई आईसीआईसीआई एवली सब शॉप अछि ता माने ए माने कोन प्रोवाइड करजनी ना गवर्नमेंट सिक्योरिटी ए माने कर एजेंसी को कहंती पीडी प्राइमरी डीलर ये गोटे काम ए माने कर बुझो नै विभिन्न बैंक रो विभिन्न काम भितर ये भी गोटे काम से कौन कर माने एटा पीडी माने प्राइमरी डीलर माने केते गुडी को बैंक मिसी गोटाए डीलरशिप दैथिबे हला किंतु एथरा कौन हला ना गोटे गोटे बैंक कौन करछि ना से ए डीलरशिप रु पळे आसी कि पीडी रु पळे आसी कि एसपीडी हे गले एसपीडी हला कि जो कहछि होली ओन सब्सिडियरी से निजर गोटे एकुटिया माने निजस्व डीलरशिप कोन प्राइमरी स्टैंड एलोन प्राइमरी डीलरशिप यार ना कौन स्टैंड एलोन प्राइमरी डीलर पीडी रु से एसपीडी हे गेला को बैंक से होची बैंक ऑफ बड़ौदा एक तार लाभ कोन हबो कान देखो एठी जदि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बिकिबे तो ई धर मन कर आपण माने यूबीआई के आप जने गोटे इन्वेस्टर गला यूबीआई के अप्रोच कला हला गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बिकला मतलब से किछ कमीशन नबो बैंक परिबन किछ कमीशन नबो किंतु ए समस्त ए पीडी रे समस्त थिबे तो आपको भी बांटियो पड़िबो ना कि जतले एसपीडी थिबो से एकुटिया करछि जदि गोटे इन्वेस्टर अप्रोच कला तने ताको डिस्ट्रीब्यूट करिया पड़िबो ना सेति पई से गोटे कोन करछि ना होली ओन निजर गोटे स्वतंत्र प्राइमरी डीलरशिप नै जाइछि आउ पीडी रु एसपीडी को पळिछि बुझ पछ नै बुझ पाइलो पूरा लेमन लैंग्वेज साधारण लैंग्वेज बुझे देली पूरा कोनोसी माने फाइनेंशियल टेक्निकल वर्ड मु यूज कली नै कारण आपन को बुझियो सहज बोली पीडी माने किछे गुडी बैंक मिसी पीडी थान एसपीडी माने निजर एकुटिया काम एक buy and sell of government securities. They are called intermediaries between investor and RBI because investor cannot reach to RBI directly to purchase or sell government securities. They need intermediaries which is bank. Understood? Move to next question. बुझिपाइले चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा भारत फोर्स लिमिटेड has signed an MOU with which company for AI driven industrial automation. AI driven industrial automation ପାଇଁ भारत फोर्स को कंपनी सहित MOU साइन करछंती एजाइल रोबोट्स हला ये Amazon वेब रोबोट में ओराकल में गरुड़ा में एजाइल रोबोट सहित से MOU साइन करछंती AI driven industrial automation रो बूस्ट ପାଇଁ हला What is the India's GDP projection as per Morgan Stanley in financial year 26? Morgan Stanley financial 26 like the prediction ta kon 7.4 na 7.5 7.6 7.6 मन रख दबा एटा माने घोषबंत बळबंत टाइप रे जिंस आकु आपन को किछ बुझिया दरकार नै कि 7.6 7.5 एरा सब मन रखे पड़िबो कोन करबा को माने किछ किछ जिंस थाय ताको हमें मेमोराइज करियो पड़े लाइक अपन माने करबा हाउ कोन करि परिबा How many railway officials will receive अति विशिष्ट रेल सेवा पुरस्कार 2025 from अश्विनी वैष्णव के एक्टर अरे नहीं से हमर बा होची मीठी माने रेलवे मिनिस्टर अछि आउ मिनिस्टर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक इन्फॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी अछि मीठी हला कि दुटा मिनिस्टर समझंती हला से कोन करचंती नै से अति विशिष्ट रेल सेवा पुरस्कार दैछन रेलवे ऑफिशियल मानको तार क्वेश्चन होची केतोटी रेलवे ऑफिशियल एतर अति विशिष्ट रेल सेवा पुरस्कार पाइछंती तो ए क्वेश्चन भी इंपोर्टेंट अछि देनी परछे भाई आपण क्वेश्चन रु जानि परथु इंपोर्टेंस केते तो सही हिसाब रे आपण माने रूबी क्लास रो इंपोर्टेंस भी जानि परंतु रूबी क्लास माने को भली क्वेश्चन आपण मान को आनुची को भली कंटेंट प्रोवाइड करची किछि फालतू एडवर्टाइजमेंट करू नाही लोक भली बड़ बड़िया कथा बाता करू नाही हला कि पूरा आपण मान को सटीक कंटेंट दोची सटीक समय रे दोची आ सटीक भाव रे दोची तनो करी आपण माने भी सटीक भाव रे मते सपोर्ट करदो
मो चैनल को रूबी क्लासेस को सब्सक्राइब करी आउ रूबी क्लासेस वीडियो को लाइक करी हला। तो हमर क्वेश्चन चलंतु आंसर कहबा 100 100 टी रेलवे ऑफिशियल को कौन अति विशिष्ट रेल सेवा पुरस्कार मिलिबो 2025 हला। अश्विनी वैष्णव देबे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा। ठीक अछि। वर्ल्ड हिंदी डे केबे सेलिब्रेट करा जाय रे? वर्ल्ड हिंदी डे जनवरी 10 रे सेलिब्रेट करा जाय। वर्ल्ड हिंदी डे जनवरी 10 रे, किंतु जतले पढिथिबो क्वेश्चन टी हिंदी दिवस दीटा दिन अछि रे। गोटे वर्ल्ड हिंदी डे अछि, गोटे हिंदी दिवस भी अछि। यदि हिंदी दिवस पड़ी गला ना आपण 14 सेप्टेम्बर मारिबे, एटा नेशनल एटा इंटरनेशनल। माने कोन पई वर्ल्ड हिंदी डे टा हमर अलाइन ही पाइलानी काई कि हिंदी दिवस सहित काई कि ना देखंतु टिके हिस्ट्री हमक जानि रखिबा। जनवरी 10 रे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली बाय यूएनजीए है कि फर्स्ट यूज्ड हिंदी in January 10. Okay, for the first time UNGA United Nations General Assembly used Hindi in January 10 in United Nations हैला। सेति पाई जनवरी 10 को आ सेही दिन भी जनवरी 10 रे आ कोन हेतला ना जनवरी 10 रे 1975 रे हमर इंदिरा गांधी कौन करथिले फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस इनॉग्रेट करथिले। ग्रेटेड फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस। टिके अक्षर खराब मोर आनंद किछ खराब नहीं अपन माने जानि करथबे। कॉन्फ्रेंस हला सेति पाई सेही दिन को जनवरी 10 को वर्ल्ड हिंदी डे रूपे सेलिब्रेट करा जाय। त माने आपण माने कहिबे हिंदी दिवस ता कोन पाई 14 सेप्टेम्बर तेरे माने हम ऑब्जर्व करचंती काई कि ना हमर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली adopted Hindi as official language, one of the official language out of 22 official language of India. बुझी पता नहीं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली 1949 मसिया सेप्टेम्बर मास 14 तारिख रे हला एटा लिखै दउची। constituent assembly हेले adopted Hindi as one of the official language in September 14। आमर केतटा ऑफिशियल लैंग्वेज है 22 टा 22 टा हिंदी भी गोटे ऑफिशियल लैंग्वेज है 1949 सेप्टेम्बर 14 तारिख रे। दैट्स व्हाई नेशन सेलिब्रेट सेप्टेम्बर 14 as हिंदी दिवस बट वर्ल्ड हिंदी डे जनवरी 10 because यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली used Hindi for the first time in January 10. Also Indira Gandhi in 1975 in January 10 delivered first Hindi conference. Okay, understood? Move to the next question. Who has been shown in as Chief Justice of Kerala High Court? Kerala High Court the Chief Justice एबे के हेले रे सौमेन सेन सविता पुनाही एमडी राजरतन मुक्तेश्वर धल एला सौमेन सेन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। Which state government is going to launch akka pade scheme to protect women and minor girls? अरे माइनर गर्ल्स आउ वुमेन माननकु सेफ्टी पाई ताकर प्रोटेक्शन पाई को गवर्नमेंट गोटे स्कीम लॉन्च करची अक्का पड़े ए जो स्टेट सेक्टर स्कीम ना दे आर वेरी वेरी इंपोर्टेंट। ओके बैंकिंग अवेयरनेस पिला मनक पाई क्लास टी बहुत गुरुत्वपूर्ण मु जानि पाइलेनी कारण स्टेट गवर्नमेंट रो स्कीम आउ ची बैंकिंग रिलेटेड थिंग्स आउ हमर रहला जीडीपी प्रोडक्शन टा क्वेश्चन टा भरपूर अछि
है कि तामान से ओडिशा सीजीएल क्वेश्चन सब आसीबनी बुझा से भ्रम रहइबनी बाबा सब क्वेश्चन इंपोर्टेंट आपण माने क्वेश्चन वेटेज को निजे परखंतु मोर किछ कहबे दरकार नै हां कोंतु व्हिच स्टेट गवर्नमेंट इज गोइंग टू लॉन्च अक्का पाड़े स्कीम टू प्रोटेक्ट वुमेन एंड माइंड गर्ल्स क्यों कर्नाटक कर्नाटक अक्का पाड़े स्कीम कर्नाटक हला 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 कि नहीं चलो जीवा which body has released report of achieving efficiency in MSME sector through convergence of scheme ठीक क्यों बॉडी टी लॉन्च रिलीज करती गोटे रिपोर्ट अचीविंग इफिशिएंसी इन एमएसएमई ए रिपोर्ट टी सेक्टर थ्रू कन्वर्जेंस ऑफ स्कीम विभिन्न स्कीम को एक करी है कि जति क्यों को एमएसएमई इफिशिएंसी को अचीव करछि से रिपोर्ट टा को के होची लॉन्च करछि नीति आयोग लॉन्च करछि नीति आयोग लॉन्च करछि स्कीम टा हला चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा सिक्स्थ एशियन इंडियन डिजिटल मिनिस्टर मीटिंग हेल्ड बाय व्हिच कंट्री अरे ये तो षष्ठ एशियन डिजिटल मिनिस्टर मीटिंग कोठी हैला रे वियतनाम रहला वियतनाम रहला अदा थीम टा मन रखंतु एशियन अडॉप्टिव सॉरी एटा थीम adaptive Asian from connectivity to connected intelligence ये होची थीम एशियन ना सिक्स्थ एशियन डिजिटल मिनिस्टर मीटिंग ना थीम ला चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बा परिपूर्ण मेडिक्लेम आयुष बीमा लॉन्च्ड बाय व्हिच मिनिस्ट्री अरे को मिनिस्ट्री ए परिपूर्ण मेडिक्लेम आयुष बीमा लॉन्च कला रे क्यों मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ए मिनिस्ट्री माने निर्मला सीतारमण लॉन्च करचंती चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा व्हिच स्टेट हैज लॉन्च्ड वर्ल्ड लार्जेस्ट ग्रीन हाइड्रोजन अमोनिया प्रोजेक्ट क्यों हमर राज्यटी विश्वर बृहत्तम ग्रीन हाइड्रोजन आउ अमोनिया प्रोजेक्ट लॉन्च करूची क्यों देशटी ना क्यों राज्यटी ओडिशा लॉन्च करूची ना तेलंगाना ना आंध्र प्रदेश ना गुजरात आंध्र प्रदेश इन काकीनाडा आंध्र प्रदेश काकीनाडा ठारे एटा लॉन्च करा जिवो इंडिया वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ग्रीन हाइड्रोजन एंड अमोनिया प्रोजेक्ट चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा इंडिया साइन पैक्ट फॉर फिशरीज एंड एक्वाकल्चर कोऑपरेशन विथ व्हिच कंट्री अरे क्यों देश बोला कि क्यों देश सहित इंडिया साइन करुची गोटे पैक्ट गोटे चुक्ति गोटे राजीनामा को क्षेत्र रे फिशरीज आ एक्वाकल्चर क्षेत्र रे एक्वाकल्चर कोऑपरेशन ऑफ फिशरीज एई दीटा क्षेत्र रे हमकु साहाय्य करिवे हमें परस्पर को कोन साहाय्य करिवा लागी से म्यूचुअल कोऑपरेशन कोंदु फ्रांस सहित जर्मनी सहित रूसिया सहित ना इजराइल सहित हमें साइन करिछ हैला चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ किछि दि चारटा क्वेश्चन होला साइड दबा हमर बाय मंथली करंट अफेयर पूरा ओके जिवो 100 भली क्वेश्चन मुनि आइले दिटा पार्ट मिसी की आर आउ तापर होछि लास्ट वीक आडू को जनवरी रो लास्ट आडू को मु आउ दुटी पार्ट ने आसीबी हैला कि बाय मंथली सेकंड बाय मंथली सो we'll cover all and then we'll go for a marathon revision month okay चलो who has become India's 92nd chess grandmaster किए chess 92nd great chess grandmaster रे आहान पांडे रोहित एस किशन दिव्या देशमुख ना आर्यन वर्षने ये आर्यन बाबू हेचंती 92 सेकंड ग्रैंडमास्टर ही इज फ्रॉम महाराष्ट्र जानिया कि दरकार नहीं केवल 92 सेकंड चेस ग्रैंडमास्टर चला जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा who has been appointed as goodwill ambassador for Pune Grand Tour 2026 अरे एटा इंपोर्टेंट रे गुडविल एम्बेसडर हेचंती गोटे पर्सनालिटी इंडिया रो के फॉर पुणे ग्रैंड टूर पई विराट कोहली एमएस धोनी कपिल शर्मा ना सुनील गवर माधव की कपिल शर्मा पर नाही बुले जीव कपिल शर्मा में एमएस धोनी हेचंती कोन गुडविल एम्बेसडर अरे कोउटार पुणे ग्रैंड टूर 2026 हला नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा चलो हु हैज ओन आईसीसी मेन प्लेयर ऑफ द मंथ for December 2025 अरे December 2025 रो आईसीसी मंथ
तो प्लेयर किए हेले आईसीसी मेन प्लेयर ऑफ द मंथ किए हेले माइकल स्ट्राइक हेले जोफ्रा आर्चर हेले ना विराट कोहली हेले ना बेन डकेट हेले किए हेले कि रे माइकल स्टार्क ये हेले ये जो आरसीएस रो जो परफॉर्मेंस है ना तांकर पूरा जबरदस्त परफॉर्मेंस केला आरसीएस रो हां सेति पई आईसीसी मेन प्लेयर तने वुमेन केले टे जानदबा लौरा ओलवार्ट ओलवार्ट लौरा ओलवार्ट ये होजन साउथ अफ्रीका रे खिलाड़ी हला वुमेन रो से बो माने एते सुंदर खेले जे हम हातरू वर्ल्ड कप नहीं जेते जे ये एक जो कैच टे धरि पकेला नहीं जो कैच धरि पकेला जने हां से कैच ही विश्व कप जीते दला हा ये तो मारी जीते था ये हेले वुमेन सेक्शन हला चल नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा सरी गला थैंक यू सो मच ओके आमे बर्तमान आमे शेष करदे बाय मंथली करंट अफेयर पार्ट 2 आपण मानकु जदि ए वीडियोटी पसंद आस्तिबो मु जदि सतरे आपण माने पाइ परिश्रम करिथिबि सतरे आपण माने पाइ मु जदि उपयुक्त कंटेंट मु आनि के आपण को जोगौथिबि आपण मानकर करंट अफेयर केयर नौथिबि तने आपण माने मो चैनल को सब्सक्राइब करिवे ए वीडियो को लाइक करिवे पहले नमस्कार आपण जत्न नेतु भल से पाठ पढंतु এবং जो एग्जाम को आसुची सेति पय बहुत जोश लागि पढंतु भगवान करंतु जगन्नाथ भगवान का जगन्नाथ को पखरे मोर एति गुआरी आपण माने सक्सेस होंतु सफलता निश्चय आपण को मिलु एति कहली आमे भेटिबा नेक्स्ट क्लास रे चल बाय।